राजपुताना की धरती के दो अमर प्रहरी महान। एक था गौरा, रण का गर्जन, अडिग उसका सम्मान। दूसरा था बादल, युवा ज्वाला, आंखों में तूफान। जब आन पे आई बात तो बन गए दोनों बलिदान। लिख दी अपनी वीरता, रक्त से नई पहचान। ये कहानी सिर्फ तलवारों की टकरार की नहीं, बल्कि रणबंकुरे वीरों की अदम्य साहसी आत्मा और अटूट समर्पण की अमर गाथा है। राजस्थान की धूल भरी धरती पर जब आसमान भी युद्ध की आग से लाल हो उठा था, तब दो पर्वत समान वीर, गोरा और बादल, अपने राज्य और अपने स्वाभिमान की रक्षा के लिए सिंह की तरह गरज उठे। उनकी आंखों में एक ही संकल्प जल रहा था, अपने महाराज की सुरक्षा, चाहे इसके लिए अपनी जान ही क्यों ना निछावर करनी पड़े। गोरा अनुभव और नीति का प्रतीक और बादल जवानी की ज्वाला से प्रज्वलित, दोनों ने मिलकर दुश्मन की अनेकों सेनाओं को चुनौती दी। ये कहानी है उन रणबंकुरों की जिनके हौसले पर्वत समान अटल थे, जिनकी वीरता ने मौत को भी झुकने पर मजबूर कर दिया और जिनका कर्तव्य उनके जीवन से भी बड़ा बन गया। ये कहानी नहीं सिर्फ, यह है शौर्य का गान। गौरा बादल की गाथा जो रहेगी सदा अमर और महान। राजपुताना की पावन धरती, वीरों की पहचान। चित्तौड़ का वो दुर्ग अटल, शौर्य का था सम्मान। रतन सिंह थे उसके राजा, धर्म के थे धाम। रानी पद्मिनी रूप की रानी, सौंदर्य जिनका नाम। पर जहां चमकता है तेज, वहां उठता है तूफान। दिल्ली का सुल्तान खिलजी मन में लिए अरमान। सुना जो उसने पद्मिनी का अनुपम दिव्य रूप, लालच की ज्वाला में जल उठा उसका सारा स्वरूप। मित्रता का चोला पहनकर आया लेकर मान, मांगी केवल एक झलक पर मन में था तूफान। आईने में देखी छवि, बढ़ गया उसका अभिमान। धोखे से फिर बंदी बनाया रतन सिंह महान। महल में छाया मौन था पर ज्वाला थी प्रचंड। रानी के नयनों में जलता प्रतिशोध का छंद। दरबार में उठी पुकार, कौन करेगा काम। तब आगे बढ़े दो वीर जिनका अमर है नाम। गौरा जिसकी भुजा में शक्ति, पर्वत सा अभिमान। बादल जिसकी रगों में दौड़ता, अग्नि समान तूफान। रानी सा जब तक हम जीवित, झुके ना आपका मान। ले आएंगे रण से वापस अपने राजा महान। रची गई फिर युक्ति ऐसी जिसमें बुद्धि महान। सजी पालकियां 150, जैसे रानी का स्थान। हर एक में छिपा था योद्धा, हाथों में था प्राण। दुश्मन के बीच घुसने को तैयार था बलिदान। गौरा बादल आगे बढ़े जैसे सिंह जवान। मृत्यु खड़ी थी सामने पर न डोला उनका मान। खिलजी के उस शिविर में छाया था सन्नाटा, पर उस मौन के भीतर छिपा विनाश का था नाता। जैसे ही अवसर पास आया, खुला वीरों का ज्ञान। पर्दे हटते ही गूंज उठा तलवारों का गान। हर दिशा में छिड़ गया फिर भीषण रण का शोर। राजपूतों के प्रहार से कांप उठा हर ओर। बंदी थे रतन सिंह वहां, पर जीवित था अभिमान। गौरा बादल पहुंचे वहां, बनकर उनका प्राण। बंधन तोड़े एक ही पल में, खुला विजय का द्वार। महाराज आप निकल चलें, अब हम करेंगे वार। राजा को सुरक्षित भेजा, निभाया अपना मान। और स्वयं बन खड़े हुए रण के बीच तूफान। गौरा बढ़े रणभूमि में जैसे गरजे आसमान। हर प्रहार में गूंज रहा था वीरता का गान। अकेले ही भिड़ गए वो सैनिकों के समूह। धरती लाल हुई रक्त से, पर अडिग रहा वो रूप। जब रण अपने चरम पे पहुंचा, हुआ भयंकर वार। शत्रु की तलवार से कट गया गौरा का सिर उस बार। क्षण भर को थम गया समय, कांप उठा मैदान। पर जो हुआ आगे वहां बना अमर प्रमाण। मस्तक गिरा पर धड़ न रुका, चलता रहा तूफान। बिना शीश के भी गौरा करता रहा प्रहार महान। हर वार में वही ज्वाला थी, वही गर्व वही मान। मानो मृत्यु से कह रहा, अधूरा नहीं बलिदान। जब तक थमा नहीं शरीर, गूंजता रहा अभियान। गौरा का वो अद्भुत साहस बन गया अमर गान। बादल देखा ये सब, बना प्रचंड तूफान। युवा था पर भीतर जलता अग्नि का था जहान। हर प्रहार में दिखता था अपने कुल का मान। दुश्मन के बीच मचा दिया उसने भी तूफान। लड़ते लड़ते गिर पड़ा वो, देकर जीवन दान। बादल भी अमर हो गया बनकर वीर महान।
रण समाप्त पर गाधा नहीं, गूंजे उनका नाम। गौरा बादल बन गए शौर्य के अविराम। चित्तौड़ की हर दीवारें कहती उनकी शान, हवा के हर झोंके में गूंजे उनका गान। जहां मान के लिए प्राण जाए वही सच्चा इंसान, जहां बलिदान ही पहचान वही वीरों की खान। गौरा बादल नाम नहीं, एक अमर अरमान, जो सिखाते हर युग को क्या होता है सम्मान।